अमेज़न से ऑर्डर करके 100% गोल्ड स्टैंडर्ड वे प्रोटीन पाउडर इसको मंगाया है। लेकिन गाइस अगर आप किसी प्रोडक्ट को ऑनलाइन स्टोर से मंगाते हैं तो आपके लिए जानना बेहद ज़रूरी है कि आपको जो प्रोडक्ट मिला है वो फेक है रियल है। उसके लिए आपको कुछ 3-4 ऐसी चीज़ें हैं जिनका आपको ध्यान रखना होगा। जैसे कि नंबर 1, लेवल ऑफ पैकेजिंग। जो आप जो प्रोडक्ट को आपने रिसीव किया है उस पर लगे लेबल को देखकर आप पता लगा सकते हैं कि आपको जो प्रोडक्ट मिला है वो रियल है या फेक है। नंबर 2, कंटेंट रिटन ऑन लेबल। आप उस पैकेट के ऊपर, क्योंकि जो बढ़िया ब्रांड वाले कंपनियाँ कभी स्पेलिंग मिस्टेक नहीं करते हैं। नंबर 3, प्रोटेक्शन सील। तो गाइस आप जानते होंगे कि जो जेन्युइन प्रोडक्ट होते हैं उनके ऊपर लगे हुए प्रोटेक्शन सील काफ़ी अच्छे होते हैं। और जब भी आप प्रोडक्ट रिसीव करते हैं ऑनलाइन स्टोर से कभी, तो आप उसकी जांच ज़रूर करके देख लें, उससे आपको खुद ब खुद पता चल जाएगा। और चौथी चीज़ गाइस ये है कि आप उसका टेस्ट चेक कर सकते हैं। अगर आपने उस प्रोडक्ट को पहले टेस्ट किया होगा, यूज़ किया होगा, तो आपको पता होगा कि उसका टेस्ट कैसा होगा। तो गाइस बस यही 3-4 पॉइंट हैं। बाकी अगर आप इस प्रोडक्ट को ख़रीदना चाहते हैं तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है गाइस। जाइए, 1 पाउंड 2 पाउंड जितना भी ख़रीदना हो, नीचे सारे प्रोडक्ट का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप जाकर वहाँ से सीधे ऑनलाइन बाई कर सकते हैं अमेज़न से। सो गाइस मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।